Dear students, today I am going to explain the lesson 5 of class 8. Lesson name is Synthesis or Combining Sentences. In this lesson, we will know about how we can make one simple sentence from two sentences or clauses. What is the synthesis? Synthesis is a process of combining two sentences and thus making a new one. It may be the two clauses also, in spite of two sentences or two clauses, but we will get only one sentence from that. Either it may be two or more clauses also. So synthesis may be simple, compound and complex. By these two sentences or three sentences, we can make a simple one sentence, compound sentence or complex sentences. How to make a simple sentence from the two simple sentences? This we will know in this example. Some of the ways in which two simple sentences can be combined into one are given below. One thing is, we will combine two sentences by using participles. In the participles, we use the first form of the verb plus ing. Then it will be present participle. Let's see. She opened the door. She came in. Both are these independent sentences. She opened the door. Usne darwaja khola. She came in. Woh andar aa gayi. These two simple sentences can be combined by using a present participle. We will make the change using ing in the first form of this. We will take the first form of this verb. She opened the door. First action is she opened the door. Opening the door is the first action. After that she came in. So we will make the changes in this first form of open. Open plus ing. We have made this. This is the participle form. This is the form of the present participle. Opening the door, she came in. This is the simple sentence we have made from the two sentences. Now we are going to take another example. He raised his stick. He struck me. First he raised. Raising his stick. He struck me. अपनी stick उठाकर उसने पिटाई मुझे की. मुझे पिटा मारा. यानी first action क्या हुआ हमारा? Raising of stick. Second action ही. He struck me. Then we will make the changes. To make a new simple sentence, we will make the changes by simple present participle by making the changing in this form. First action की जो आपकी verb होती है उसमें हम changes करते हैं पहले, क्योंकि first action दोनों sentences में से हमारा किस में हो रहा है? He raised his stick. तो हम इसमें करेंगे, we will take the first form of this raise plus ing. It will become raising his stick. We will leave this part. He छोड़ देंगे हम और यहाँ से करेंगे raising his stick. He struck me. अब ये आपका complete sentences हो गया है. When we were using the subject in both the sentences, these were the two different simple sentences. जब हम दोनों में हमारा subject था, तब ये दोनों simple अलग-अलग sentences थे. अब while making a new and one sentences, we have taken a subject only at a one place. यहाँ पर हमने one place पर only one subject we have taken. So it is a one sentence. क्योंकि दोनों sentences में इसमें subject था. तो ये दो अलग अलग सेंटेंसेस थे. अब ये एक बनाया है हमने, तो ओनली वंस वी विल यूज द सब्जेक्ट. वही सब्जेक्ट एक बार यूज किया है हमने. दस इट हैज बिकम अ वन सिंपल सेंटेंस. नाउ वी विल लर्न अबाउट द हाउ टू मेक अ सिंपल सेंटेंस यूजिंग द पास्ट पार्टिसिपल. पास्ट पार्टिसिपल्स मीन थर्ड फॉर्म ऑफ द वर्ब वी विल यूज. वी विल मेक द दिस simple sentence by using having plus third form is used when the first action is completed before the second begins. Dusri action ke start hone se pehle, jab aapka pehla action khatam ho jaye, tab hum ye wali form, past participle wali form use karte hain. See this example, we are going to explain this. He read the newspaper. Usne newspaper padha. He went out. सबसे पहले व्हाट वी हैड ही हैड डन रीडिंग न्यूज़पेपर. देन ही वेंट आउट. पहले जाने से पहले उसने एक काम कंप्लीट किया है, दैट इज रीडिंग ऑफ द न्यूज़पेपर.
नाउ वी आर गोइंग टू चेंजेस यूजिंग द हैविंग. हैविंग लगाने के बाद में हमें वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करनी है. हैविंग रेड द न्यूज़पेपर ही वेंट आउट. ये वाला ही हम दोबारा रिपीट नहीं करेंगे. ओनली वन ही एज ए सब्जेक्ट वी विल टेक हियर. नाउ द नेक्स्ट एग्जाम्पल इज देयर. ही बॉट ऑल द बुक्स. ही पुट देम इन हिज बैग. सबसे पहले फर्स्ट एक्शन है उसने परचेज किया. ऑल द बुक्स को परचेजिंग की है. बॉट किया है उन्हें. बाय की थर्ड फॉर्म होती है बॉट. ही पुट देम इन हिज बैग. बाद में सेकेंड एक्शन जो है उन्हें बैग में पुटअप करने का है. पहले परचेजिंग की है, बॉट किया है, फिर सेकेंड एक्शन आपका बैग में पुट करने का रखा है. तो हम पहले एक्शन में जो पहले एक्शन हुआ है उसमें चेंजेस लेकर आते हैं उसकी वर्ब में. यहाँ पर ऑलरेडी आपको पास्ट टेंस में ही दिया हुआ है तो वी विल मेक दिस चेंज. हैविंग लगाएंगे. हैविंग एंड वर्ब की थर्ड फॉर्म. हैविंग बॉट ऑल द बुक्स ही पुट देम इन हिज बैग. और कोमा लगाएंगे और नाउ इट विल बिकम अ सिंपल सेंटेंस. ये था हमने पार्टिसिपल का यूज़ किया था. प्रेजेंट पार्टिसिपल का यूज़ किया था जब हमने वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी लगाया था ओनली. और हमने जब पास्ट पार्टिसिपल यूज़ किया है तो हमने उसके साथ में हैविंग लगाया है. ये था हमारा सिंपल सेंटेंस मेकिंग फ्रॉम द पार्टिसिपल्स. नाउ वी आर गोइंग टू मेक ए सिंपल सेंटेंस. वी आर गोइंग टू कंबाइन टू सेंटेंसेस बाय यूजिंग टू. टू टू मीन्स होता है आपका टू के साथ में ऑलवेज. इसको हम कहते हैं इन्फिनिटिव फॉर्म. इन्फिनिटिव फॉर्म में ऑलवेज वी यूज टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म. अब फर्स्ट फॉर्म टू के साथ ऑलवेज हमेशा कहीं भी आपका फिलअप फिल इन द ब्लैंक्स आता है ऑलवेज फर्स्ट फॉर्म आप यूज करेंगे. नाउ सी द दिस एग्जाम्पल. ही वॉक्ड फास्ट. ही वॉक्ड फास्ट. ही वॉन्टेड टू कैच द ट्रेन. अब इसमें देखिए ही वॉक फास्ट. वो बहुत तेज चला. ही वॉन्टेड टू कैच द ट्रेन. अब उस तेज चलने का बेनिफिट रीजन क्या था. ही वॉक फास्ट टू कैच द ट्रेन. ट्रेन को कैच करने के लिए यहाँ पर देखिए हमने यूज़ किया है टू. मेन रीजन क्या था इतनी तेज़ी चलने का कि कैच करना था ट्रेन को पकड़ना था इसीलिए. तो टू है यहाँ पर और टू के बाद में हमारी फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब आई है. जब हम सेंटेंस मेकिंग करेंगे कंबाइन करेंगे तो वी विल नॉट रिपीट दिस ही वॉन्टेड. इस वर्ड को हम नहीं लेंगे. ही वॉक फास्ट टू कैच द ट्रेन. बाकी हम छोड़ देंगे. नाउ आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन द अनदर एग्जाम्पल. शी वॉन्ट्स टू गेट गुड मार्क्स. दिस इज द फर्स्ट सेंटेंस. सेकेंड वन इज द शी इज स्टडिंग हार्डर. वो अच्छे मार्क्स गेन करना चाहती हैं गेट करना चाहती हैं. इसमें शी इज स्टडिंग हार्डर. ये रीज़न बताया हुआ इसलिए वो कर रही है तो हम इसी में ही चेंजेस करेंगे. क्यों स्टडी कर रही है पहला एक्शन क्या है. रीज़न क्या है. चाहती क्या है. वट टू गेट. टू गेट गुड मार्क्स. और उसके लिए क्या कर रही है. तो फर्स्ट एक्शन हम ये वाला लेंगे जो एज इट इज़ लेंगे. शी इज स्टडिंग हार्डर टू गेट गुड मार्क्स. तो दस वी हैव कम्बाइन दिस सेंटेंस. वी हैव मेड अ न्यू सिंपल सेंटेंस बाय यूजिंग टू. टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म. व्हेन वी आर यूजिंग टू प्लस वर्ब फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब देन इट इज़ कॉल्ड द इन्फिनिटिव फॉर्म ऑफ द वर्ब. इट इज़ कॉल्ड टू प्लस फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब. दिस इज द इन्फिनिटिव फॉर्म. सिंपल सेंटेंसेज कैन बी मेड. वी हैव लर्नड द सिंपल सेंटेंसेज. वन मेकिंग वन सिंपल सेंटेंस फ्रॉम द टू सिंपल सेंटेंसेज. सेंटेंस फर्स्ट फ्रॉम द यूजिंग द पार्टिसिपल. सेकेंड वी हैव यूज सो इन्फिनिटिव फॉर्म ऑफ द वर्ब दैट इज कॉल्ड टू प्लस फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब. नाउ वी आर कमिंग टू द नेक्स्ट टाइप. टू सिंपल सेंटेंसेज कैन बी कंबाइंड बाई यूजिंग टी और टू प्लस एडजेक्टिव प्लस एडवर्ब प्लस टू इन्फिनिटिव कंस्ट्रक्शन. इसे भी हम इन्फिनिटिव करते हैं फॉर्म कहते हैं. पहली वाली फॉर्म में हमने किया था टू के साथ में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाई थी. इस वाले इसमें कॉम्बिनेशन होता है टू एंड टू. दोनों टू का कॉम्बिनेशन होता है. इसमें टू के बाद में इस वाले टू के बाद में ऑलवेज एडजेक्टिव होगा या फिर आपकी एडवर्ब होगी. और इसके बाद में टू के बाद में दिस वाले सेकेंड इस टू के बाद में ऑलवेज वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होगी. लेट्स सी फॉर एग्जाम्पल. इट इज़ वेरी कोल्ड. वी कैन नॉट गो आउट. बाहर बहुत सर्दी है. वी कैन नॉट गो आउट. जब आपको टी और टू और ये वाली फॉर्म यूज़ करनी होगी उसमें आपको
ये देखकर भी आप कर सकते हैं कि फर्स्ट सेंटेंस में आपको एक सेंटेंस में वेरी होगा और दूसरे सेंटेंस में आपका नेगेटिव होगा, कैन नॉट यहाँ पर दिया हुआ है। तो इस फॉर्म में आप इसकी फॉर्म कौन सी यूज़ करेंगे, इन्फिनिटिव फॉर्म यूज़ करेंगे, टी और टू वाली और टू, दोनों टू का कॉम्बिनेशन इसमें ये वाली फॉर्म आपकी यूज़ होगी टू मेक अ न्यू सिंपल सेंटेंस। इट इज़ वेरी को हमने चेंज कर दिया, वेरी को छोड़ दिया है, उसकी जगह पर हमने टू लगा दिया है। इट इज़ टू कोल्ड टू, इसको छोड़ दिया, इतने पार्ट को वी कैन नॉट हमने रिप्लेस कर दिया विद द टू। इट इज़ टू कोल्ड टू गो आउट, इसमें देखिए हमने टू यूज़ किया है, इसका मतलब है इतनी ज़्यादा सर्दी थी टू गो आउट कि बाहर जाया नहीं जा सकता था, ये काम किया है आपका, कैन नॉट को रिप्लेस किया है टू गो, इतनी ज़्यादा सर्दी थी। नाउ वी आर कमिंग टू द अनदर एग्जाम्पल, द क्वेश्चन इज वेरी डिफरेंट, यहाँ पे डिफरेंट दिया हुआ है, एक्चुअली इट शुड बी द डिफिकल्ट, द क्वेश्चन इज वेरी डिफिकल्ट, आई कैन नॉट सॉल्व इट, मैं इसे सॉल्व नहीं कर सकता, क्वेश्चन बहुत डिफिकल्ट है। इसके लिए हमने वेरी के प्लेस पर हमने किया है द क्वेश्चन इज वेरी डिफिकल्ट, कांट की जगह पर, आई कांट की जगह पर टू सॉल्व, इट हम नहीं लगाएंगे, इट को छोड़ देंगे बिकॉज वी आर ऑलरेडी डिस्क्राइबिंग अबाउट द क्वेश्चन। नाउ वी आर कमिंग एट द थर्ड एग्जाम्पल, ही वर्क्स वेरी स्लोली, ही इज नॉट ऑफ मच यूज टू मी, वो बहुत धीरे काम करता है, ही इज नॉट ऑफ मच यूज टू मी, इसमें भी देखिए आपका नेगेटिव है नॉट, इसमें भी देखिए ऊपर वाले सेंटेंस में भी आपका कन्वर्ट है, तो आप में इसमें ये देख कर भी आप पहचान सकते हैं इजली कि आपके कौन सी इन्फिनेटिव फॉर्म लगेगी, टी ओ टू एंड टू का कॉम्बिनेशन वाली यानी फॉर्म लगेगी। ही वर्क्स टू स्लोली, टू बी, टू बी लगाया है हमने इसमें क्योंकि इसको रिप्लेस किया है, इज आपका बी की ही फॉर्म होती है, टू और बी और यूज टू मी, बाकी यूज टू मी हम यहाँ से ले रहे हैं और यूज टू मी। नाउ कमिंग टू द अनदर एग्जाम्पल, शी वॉक्ड सो स्लोली, शी कुड नॉट रीच देयर इन टाइम, शी वॉक्ड टू स्लोली, सो स्लोली को हमने चेंज कर दिया है टू स्लोली टू रीच देयर इन टाइम, बाकी इतना पोर्शन हमने छोड़ दिया है। यस, आफ्टर डूइंग दिस टी ओ टू एंड टू कॉम्बिनेशन, नेक्स्ट इज infinitive, another infinitive form in which we will use the NF. We can combine two simple sentences into one by using the adjective or adverb plus enough plus two, two plus verb ki first form. ये भी आपके infinitive form कहलाते हैं जिसमें आप enough और two and verb ki first form use करते हैं. See this, he is very rich, he can buy this house. He is very rich. It is showing the capability of buying a or purchasing a house. Ki he has rich enough. He has a lots of money. He can do this. Enough means hota hai aapka kafi hai, yani sufficient hai. Isko hum is tarike se banayenge. He is rich enough. Very hata denge. Jaise upar ke sentence mein tha, very ko humne hata diya tha. Two se replace kar diya tha. Yahan par hum usse karenge replace. Rich lenge. He is He is rich enough to buy this house. यहाँ पर very को हमने replace किया है rich के साथ, rich ले आया है यहाँ से और enough लगाया है. He is rich enough to, ये हमने left कर देंगे, leave कर देंगे ये दोनों, to buy this house. He is rich enough to buy this house. इसका मतलब ये है वो इतना rich है कि इस house को खरीद सकता है. एक खास बात ये है, to और enough to वाले कॉम्बिनेशन में से हम कौन सा कॉम्बिनेशन यूज़ करेंगे. अगर आपका नेगेटिव है तो आप टी ओ टू और टू का करेंगे. डियर स्टूडेंट्स, अब हम करेंगे, पहले हमने इन्फिनेटिव से किया था, इन्फिनेटिव था आपका टी डबल ओ टू और टू के कॉम्बिनेशन से. अब हम करेंगे, हमारा इसी तरीके का है, उसमें हमारा एक सेंटेंस नेगेटिव था और एक पॉजिटिव था, लेकिन अब जो होगा इसमें हम एनएफ से बनाएंगे, ये भी इन्फिनेटिव फॉर्म है. एनएफ का मतलब होता है काफ़ी. We can combine two simple sentences into one by using the adjective or adverb or enough plus two.
टू प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म ऑफ द वर्ब. सी द सेंटेंस. ही इज वेरी रिच. ही कैन बाय दिस हाउस. ही इज वेरी रिच. ही कैन. इट इज शोइंग द रिच. इट इज शोइंग द रिचनेस ऑफ द पर्सन एंड द एबिलिटी टू परचेज हाउस. ही इज रिच. वी विल टेक द रिच फ्रॉम हेयर एंड वी विल रिमूव दिस वेरी. ही इज रिच एनफ टू. एनफ और टू साथ साथ आएंगे. उसके बाद में ही कैन. वी कैन लीव. इसको छोड़ देंगे. टू बाय दिस हाउस. ही इज रिच एनफ टू बाय दिस हाउस. इट मीन्स वो इतना रिच है कि वो इस घर को परचेज कर सकता है. ही इज वेरी स्ट्रॉन्ग. सिमिलरली अनदर एग्जाम्पल. ही कैन लिफ्ट दिस हैवी लोड. ही इज स्ट्रॉन्ग. एडजेक्टिव हम लेंगे पहले और उसके बाद में एनफ लगाएंगे. एनफ और टू एक साथ आएंगे और उसके बाद में टू लिफ्ट दिस हैवी लोड. ही इज स्ट्रॉन्ग एनफ टू लिफ्ट दिस हैवी लोड. इसी तरीके से आपका बनेगा. इट इज ऑल्सो द इन्फिनिटिव फॉर्म ऑफ द सेंटेंस. सिमिलरली द अनदर एग्जाम्पल. शी वॉक्ड वेरी फास्ट. वेरी हम इसमें रिपीट नहीं करेंगे. शी कॉट द ट्रेन. यहाँ पर फास्ट एक एडवर्ब है. शी वॉक्ड फास्ट एनफ टू कैच द ट्रेन. सिमिलरली द नेक्स्ट एग्जाम्पल इज ऑल्सो द सेम. यू कैन डू इट योर सेल्फ. नाउ वी कम टू द अनदर टाइप. कंबाइन टू सिंपल सेंटेंसेज इन टू वन कंपाउंड सेंटेंस. अब टू सिंपल सेंटेंसेज को मिलाकर हमको क्या बनाना है? एक कंपाउंड सेंटेंस बनाना है. और वी कैन कंबाइन टू सिंपल सेंटेंसेज इन टू वन कंपाउंड सेंटेंस बाई यूजिंग कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन. वी हैव टू यूज. इफ वी विल यूज द सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन इट विल बिकम ए कम्प्लेक्स सेंटेंस. टू मेक अ कंपाउंड सेंटेंस वी शुड एट. वी शुड यूज कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन. कोऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस आर एंड और बट बोथ एंड एंड. दोनों एक पेयर में यूज होती हैं. ईदर और नीदर नॉर. नॉट ओनली बट ऑल्सो. ये भी एक पूरा पेयर है. इस फॉर्म में यूज होते हैं. वी बिफोर यूजिंग दिस कंजक्शंस वी हैव टू गेट द सेंस ऑफ द सेंटेंस ऑल्सो. सेंटेंस की सेंस के अकॉर्डिंग ही हम इन कोऑर्डिनेटिंग कंजक्शन को चूज कर फिर लगाएंगे. शी एंटर्ड द रूम. शी सेट ऑन द चेयर. वो रूम में उसने एंटर किया. दोनों इक्वल हैं इसके अंदर. कंबाइंड सेंटेंस आर ऑलवेज मेड बाय टू इंडिपेंडेंट क्लॉजेस. इसमें दोनों क्लॉजेस जो होती हैं इक्वली इम्पोर्टेंट होती हैं. दोनों ही मेन होती हैं. शी एंटर्ड द रूम. उसने रूम में एंटर किया. शी सेट ऑन द चेयर. शी एंटर्ड द रूम. एंड से हमने इसे ज्वाइन किया है सेंटेंस का. इट विल बिकम अ सिंपल सेंटेंस. शी एंटर्ड द रूम एंड सेट ऑन द चेयर. नेक्स्ट यू मे गो यू स्टे हेयर. इसके अंदर फर्स्ट में परमिशन दे रहा है. यू मे गो यू स्टे हेयर. और फिर विलिंगली कह रहा है कि आप चाहे तो रुक भी सकते हैं. तो इसमें हम और की कंजक्शन यूज करेंगे. यू मे गो और स्टे हेयर. आप रुक भी सकते हैं और जा भी सकते हैं. ही लुक्स स्ट्रांग. वो स्ट्रांग दिखता है. ही इज कवर्डली. देखने में तो वो स्ट्रांग है लेकिन वो कवर्डली लगता है. कवर्डली का मतलब कायर. कवर्ड मीन होता है कायर होना. यानी कि इतनी पावर नहीं होना उसमें. देखने में स्ट्रांग लगता है. यानी कि ये क्या हो गया? कॉन्ट्रास्ट में हो गया. तो ही लुक स्ट्रांग बट ही इज कवर्डली. बट लगाया. बट का मतलब होता है लेकिन. शी इज इंटेलिजेंट. शी इज ब्यूटीफुल. दोनों क्वालिटीज हैं तो हम ये यूज कर सकते हैं. शी इज बोथ इंटेलिजेंट एंड ब्यूटीफुल. एक तो इस तरीके से बन सकता है. दूसरा उससे भी बन सकता है. शी इज नॉट ओनली इंटेलिजेंट. वो केवल इंटेलिजेंट ही नहीं है लेकिन ब्यूटीफुल भी है. बट ऑल्सो शी इज नॉट इंटेलिजेंट. शी इज नॉट. अगर दोनों सेंटेंसेज आपके नॉट में हो यानी नेगेटिव है तो यू कैन मेक इट अ सिंपल सेंटेंस बाय यूजिंग नीदर और नॉट. शी इज नीदर इंटेलिजेंट नॉट ब्यूटीफुल. यू शुड सिट डाउन और यू शुड गो आउट. या तो बैठ जाइए या चले जाइए. तो आइदर वी कैन यूज. यू शुड ईदर सिट डाउन और गो आउट. ईदर और वी कैन ऑल्सो यूज. दीज आर द सिंपल सेंटेंस मेकिंग फ्रॉम द इन टू मेकिंग इन द फॉर्म ऑफ कंपाउंड सेंटेंस. नाउ वी कम टू द अनदर. हाउ टू कंबाइन टू सेंटेंसेज इन टू वन कम्प्लेक्स सेंटेंस. वन कम्प्लेक्स सेंटेंस वी हैव टू मेक. इन द कम्प्लेक्स सेंटेंसेज वी यूज subordinating conjunction to make the sentences.
We can use a noun clause. Noun clause means which, when the clause acts as a noun. One thing I want to make clear, complex sentences में एक सेंटेंस मेन आपका प्रिंसिपल सेंटेंस होता है, प्रिंसिपल क्लॉज होती है, और दूसरी उसके ऊपर डिपेंडेंट होती है. तो जो डिपेंडेंट वाली क्लॉज है वो आपकी नाउन की फॉर्म में भी एक्ट कर सकती है, कहीं कहीं पर आपका वो एडजेक्टिव की फॉर्म में होगा. एडजेक्टिव मीन इट विल बी टेलिंग द क्वालिटी ऑफ द वन क्लॉज. एंड थर्ड वन हियर इट कैन ऑल्सो एक्ट एज एन पूरी की पूरी क्लॉज आपकी एक एडवर्ब के तरीके से भी एक्ट कर सकती है. तो फॉर मेकिंग अ कम्प्लेक्स सेंटेंस वी विल यूज दिस क्लॉजेज ऑल्सो. वी कैन यूज ए नाउन क्लॉज टू कंबाइन टू सेंटेंसेज इन टू अ कम्प्लेक्स सेंटेंस. हाउ वी विल सी. शी विल नॉट बी इन टाइम दैट इज सर्टेन. ये पक्का है कि वो टाइम पर नहीं होगा, आएगा या आएगी. दैट इज सर्टेन तो हम इसे चेंज करेंगे. इट इज सर्टेन दैट हमने लगाया है. शी विल नॉट बी इन टाइम दैट का हमने इस लगाकर इट इज सर्टेन दैट, दैट से हमने इसे कनेक्ट किया है. आई नो इट. अब दैट से लेकर पूरा का पूरा सेंटेंस इट इज सर्टेन, ये बात तो पक्की है. ये इट इज अ मेन क्लॉज. इट इज सर्टेन ये मेन क्लॉज है, और बाकी सारे का सारा यहाँ से दैट शी विल नॉट कम इन द टाइम, शी विल नॉट बी इन द टाइम कि वो समय पर नहीं होगी, ये सारा का सारा यहाँ पर एक नाउन की तरीके से एक्ट कर रहा है. नाउन कैसे एक्ट करता है? नाउन का प्लेस किसी भी सेंटेंस के अंदर या तो सब्जेक्ट के प्लेस पर होता है या ऑब्जेक्ट के प्लेस पर होता है. यहाँ पर वर्ब है, वर्ब के बाद में ये यूज हुआ है, इसमें ये नाउन क्लॉज है. आई नो इट ही इज ऑनेस्ट. मैं जानता आई नो इट, मैं इसे जानता था. ही इज ऑनेस्ट कि वो ईमानदार है. यहाँ पर हमने यूज किया है दैट की कंजक्शन यूज किए. आई नो दैट ही इज ऑनेस्ट. यहाँ से दैट ही इज ऑनेस्ट कि वो ईमानदार है, ये सारे का सारा नाउन के तरीके से यूज हो रहा है. नाउन क्लॉज है यहाँ पर. आई नो मैं जानता हूँ, ये अपने आप में कंप्लीट सेंटेंस है. तो ये आपका होता है नाउन क्लॉज. आई शेल फाइंड इट आउट. मैं इसे ढूंढ ही लूंगा. द ट्रेन लीव्स एट सम टाइम. वो ट्रेन किसी ना किसी समय पर तो जाती है. तो आई शेल फाइंड आउट When the train leaves, कब वो ट्रेन जाती है. टाइम के बारे में मेंशन किया गया है, इसलिए हमने कंजक्शन जो लगाई है टाइम की लगाई है, when लगाया है. और when the train leaves कि वो ट्रेन कब छूटती है, ये आपकी डिपेंडेंट क्लॉज है जो एक नाउन के तरीके से यूज हुई है, वर्ब के बाद में यूज हुई है. दैट्स वाई इट इज अ नाउन क्लॉज. नाउ वी आर कमिंग टू द एडजेक्टिव क्लॉज. वी कैन मेक अ कम्प्लेक्स सेंटेंस यूजिंग एन एडजेक्टिव क्लॉज. Adjective means you already know, it tells us the quality. So it will be telling in the sentence, compound sentence, it will be telling the quality. The fourth clause will be telling the quality of the person. Here is the man I met him last night. यहाँ पे वो आदमी है जिसे मैं last night मिला था. Here is the man. जब man की बात की जा रही है और man के बाद में immediately बाद में हमें कोई use करना है, कोई word use करना है, conjunction use करनी है, तो हम man के लिए हमेशा Who लगाएंगे. Who या whom. I met last night. Both are correct. I bought these chairs yesterday. They are quite comfortable. मैंने ये chairs खरीदी, कल खरीदी थी. They are quite comfortable. वो बहुत comfortable हैं. The chairs. यहाँ chairs की quality बता रहे हैं. Chairs which I bought, जो कि मैंने कल खरीदी थी, are quite comfortable. वो पूरी comfortable हैं. कौन सी chairs की? जो कल खरीदी हैं वो वाली. तो which I bought Yesterday, ये इसकी क्वालिटी शो कर रहा है. तो ये एडजेक्टिव क्लॉज से जुड़ा हुआ है. ये एडजेक्टिव क्लॉज से बना हुआ कम्प्लेक्स सेंटेंस है. He was the first man. She ever met this man. वह पहला आदमी था. She ever met this man. जो वो किसी आदमी से मिली हुई वो पहला आदमी था. He was the first man. Man के बारे में बात की जा रही है. Man के लिए या human being के लिए जब भी यूज होता है whom, whom और that यूज होता है. He was the first man that she ever Met. I know the place. He lives there. I know the place. Place की बात हो रही है तो we will use the conjunction here where. Where he lives. ये आपकी adjective clause है. Place के बारे में बताया जा रहा है कि कहाँ रहता है वो. तो ये place के बारे में बता रहा है, quality बता रहा है उसकी. तो ये adjective clause है. यानी कि आपकी independent clause कौन से? I know the place. यहाँ तक मैं उस जगह को जानता हूँ. ये आपका इंडिपेंडेंट क्लॉज है. लेकिन वेयर ही लिव्स, कहाँ वो रहती है, उसके आगे ही क्वालिटी प्लेस के बारे में ही डिस्क्राइब कर रहा है. एडजेक्टिव है
क्लॉज है, ये आपके इंडिपेंडेंट, ये आपके डिपेंडेंट क्लॉज है, वेयर ही लिव्स। इट वॉज सनी, वी डिड नॉट गो फॉर शॉपिंग। ये सूर्य निकल रहा था, बहुत ज़्यादा चमक रहा था, तो वी डिड नॉट गो फॉर शॉपिंग, इसलिए हम शॉपिंग पर नहीं गए। वी डिड नॉट गो फॉर शॉपिंग बिकॉज, इसमें रीज़न बताया गया है, तो बिकॉज कंजक्शन भी हम यूज़ कर सकते हैं, बिकॉज इट वॉज सनी। नाउ वी कम टू द मोर एग्जाम्पल। वी कैन यूज सबॉर्डिनेटिंग कंजक्शन टू कंबाइन सेंटेंसेज इन टू अ कम्प्लेक्स सेंटेंसेज। अभी तो हमने नाउन क्लॉज से एडजेक्टिव क्लॉज से मिलाकर कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाया है, तो सेंटेंस बनाया है। नाउ वी आर मेकिंग इट बाय द सबॉर्डिनेटिंग कंजक्शंस। यू वर्क हार्ड यू विल पास, इफ यू वर्क हार्ड यू विल पास। ही पास्ड, ही वर्कड हार्ड, ही पास्ड। पास क्यों हुआ? क्योंकि उसने मेहनत की थी, बिकॉज इट इज टेलिंग द रीजन, बिकॉज ही वर्कड हार्ड। यू कैन गो, यू लाइक टू गो एनी वेयर, आप जा सकते हो, वेर एवर, प्लेस के बारे में, जहाँ भी जिस जगह पे आप जाना चाहो, तो यहाँ पर वेर एवर यूज किया गया, वहाँ आप जा सकते हो। आई हैड लेफ्ट, मैंने छोड़ दिया, शी केम देन, तब वो आई, आई हैड लेफ्ट, मैं यहाँ से निकल चुका था या छोड़ दिया वो जगह, वैन शी केम, टाइम के बारे में बात करिए तो हमने वैन यूज किया है। दिस इज द एंड ऑफ दिस लेसन, नाउ वी विल डू द एक्सरसाइज। ओके, थैंक यू एंड हैव ए नाइस डे।